हाँ जी, गुड इवनिंग। आज हमारा एक पेशेंट है रोहित सिंह गौड़ जी, जिनका हमने कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट किया था। तो मैं रोहित जी से पूछता हूँ कि क्या प्रॉब्लम लेके वो मेरे पास आए थे। हाँ जी सर, आप क्या प्रॉब्लम लेके आए थे जब आप मेरे पास आए थे? सर मैं बैक प्रॉब्लम लेके आया था, जिसमें कि मेरे को बैंड होने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। अच्छा, सिटिंग में? सिटिंग में भी हो रही थी। सिटिंग में भी हो रही थी और बेंड करने में प्रॉब्लम आ रही थी। जी। और क्या क्या समस्या फेस कर रहे थे? मतलब पेन बर्न ही नहीं हो रहा था। कितने समय से था ये? 3 महीने हो गए थे सर। 3 महीने से हो गए थे। इसके अलावा कोई मेडिसिन वगैरह ली थी अभी बीच में? मेडिसिन शुरू में डॉक्टर साहब को दिखाया था, फिर उनसे फर्क नहीं पड़ा, फिर दूसरे डॉक्टर को दिखाया था। जी। फिर मैं दूसरे को दिखाने जा ही रहा था थर्ड टाइम, तो मेरे फ्रेंड है पुनीत भैया, उन्होंने बोला कि आप यहाँ पे जाओ। पुनीत जैन? हाँ, पुनीत जैन। उन्होंने बोला इलाज वहाँ भी यही होगा, यहाँ भी यही होगा, पर डॉक्टर बहुत जेन्युइन है। तो मैं उनके कहने पे यहाँ पे आया और मुझे फर्स्ट टाइम में ही रिलीफ। आज हमारी 2 सीटिंग हो गई। ये सेकंड सीटिंग में कितना रिलीफ लग रहा है 2 सीटिंग? 50% रिलीफ हो गया मुझे। मेरे को एक बार आगे झुक के बता सकते हैं? खड़े होके आगे झुकिए। नीचे बैठ सकते हैं? जी बैठ के बताइए। वेरी गुड। ये प्रॉब्लम्स पहले ये काफ़ी प्रॉब्लम दे रहा था ना ये पहले? ठीक है पुनीत जी, थैंक यू वेरी मच। बॉडी एकदम ढीली छोड़िए, बॉडी रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। बॉडी ढीली छोड़िए, रिलैक्स। इसको बोलिए धीरे ढीला छोड़िए एकदम। पैर मोड़िए, इसको बाहर निकालिए। बॉडी रिलैक्स, ढीली छोड़िए। ऊपर देखिए,